अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरी यूट्यूब फैमिली इंशाल्लाह ठीक होगी तो अल्लाह आपको ठीक भी रखे एवरीवन गाइस। तो देखिए माशाल्लाह ये आप लोगों को आज दिखाने के लिए एक नया लेके चीज़ आया हूँ। देखो माशाल्लाह, तो आप लोग ख़वातीन हज़रात इधर से भी देखते हैं माशाल्लाह, सब सपोर्ट कीजिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट करो, एक शेयर करो। आओ चलते हैं, आपको अच्छी चीज़ दिखाते हैं। तो आप बने रहिए वीडियो में, तो आपको अच्छी से अच्छी चीज़ दिखाऊंगा माशाल्लाह। ये देखो, तो गाइस आ जाओ, थोड़े टाइम लगेगा, अच्छी चीज़ दिखाऊंगा इंशाल्लाह। हर किस्म का ऑलराउंडर हर चीज़ दिखाऊंगा मैं आपको। मेरी वीडियो वायरल करवाओ प्लीज़ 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 भाई, रिक्वेस्ट करता हूँ मैं आप लोगों के आगे। भाईजान मेरी वीडियो एक वायरल करवाओ, ओके। तो भाईजान मेरी वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। वीडियो अच्छी लगे एक कमेंट करो, एक सब्सक्राइब करो और एक अच्छे से राय दो कि वीडियो अच्छी लगती है नहीं लगती है, तो एक लाइक करो, ओके। तो वीडियो में बने रहिए, आपको अच्छी चीज़ दिखाता हूँ इंशाअल्लाह, बने रहिए।